हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। शाम का समय है और मैं शाम में ग्रीन टी बनाकर पी रही हूँ। ये पूरी तरह से हर्बल टी है। ये देख सकते हैं ग्रीन टी। और मैं शाम में ग्रीन टी ही पीती हूँ, मुझे बहुत पसंद है। और ये कॉफ़ी का कप है। 365 दिन मेरे सर कॉफ़ी पीते हैं और मैं भी पीती हूँ, का ठंडा का गर्मी, लेकिन शाम में मैं ग्रीन टी ही पीती हूँ। आप लोग भी पीजिए। हर्बल चाय है, ये कोई नुकसान नहीं होता है। हल्का सा चीनी डालिए एकदम से और फिर पीजिए। और स्पेशली जब खांसी उसी हो रहा हो किसी कारणवश, तो ग्रीन टी ज़रूर लें। मैं दिखा दी। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। और मेरा कैसा ब्लॉग लग रहा है, मैं हर तरह की वीडियो बनाती हूँ हर एक चैनल पर, तो आप लोग जाइए देखिए मेरा वीडियो, लाइक कमेंट कीजिए। ये देख सकते हैं। तो जो भी मुझे बुलाए, मेरे शाम में ना ठंडा ना गरम, बस हर्बल टी में लेती हूँ, ग्रीन टी, तो ही मुझे बुलाए। मैं मजाक कर रही थी दोस्तों, मगर मैं शाम में यही लेती हूँ। ऐसे भी किसी के बुलाने से जल्दी थोड़ी ना मैं जा रही हूँ। लेकिन आप लोगों को स्वागत है मेरे चैनल पर, आप लोग जरूर आएँ। ओके।